आज मोटिवेशन का दिन है। मैं बुलाना चाहता हूं प्रख्या को। जानते हो आप प्रख्या मैम को? कल तक देखो प्रख्या आपकी मेंटर थी, लेकिन आज सिचुएशन अलग है। प्रख्या ने 584 रैंक प्राप्त की है फाइनल रिजल्ट। इनका ना 5वां अटेम्प्ट था ये। जब इन्होंने तैयारी स्टार्ट की, एस्पायरेंट्स को शुरुआत में चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, लेकिन देखो जो लगा रहता है, हर तरह के वक्त का सामना करता है, लास्ट में फिर वो प्रख्या बनता है।